हेलो दोस्तों, आज आप लोगों को बताने वाले कि Realme Narzo 60X 5G में आप अगर रिंगटोन लगाना चाहते हो तो कैसे लगा पाओगे। तो इस वीडियो को पूरा देखना, आपको ज़रूर समझ में आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। उसके बाद थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, उसके बाद थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पे लिखा होगा रिंगटोन। ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जो भी आपको अच्छी लगे वो आप लगा सकते हो। ठीक है, अपने पसंद की। ठीक है, उसके बाद बैक आ जाना है। यहाँ पे जो रिंगटोन की वॉल्यूम होती है जोर धीरा कर सकते हो। ठीक है, अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद आप लोग इस तरीके से रिंगटोन लगा पाओगे। ठीक है, आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।